الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد عن سليمان بن يسار قال تفرق الناس عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه فقال له أهل الشام أيها الشيخ حدثنا حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد فأتى به فعرف نعمه فعرفها إلى آخر الحديث حضرين گرامی سلسلہ احادیث صحیحہ میں آج کی حدیث نمبر 2518 ہیں اور اس کے علاوہ صحیح مسلم میں اور نسائی میں مسند احمد میں یہ روایت ہے. بہت مشہور و معروف حدیث ہے کہ روز قیامت سب سے پہلے جن کا فیصلہ کیا جائے گا وہ تین طرح کے لوگ ہیں جن کا تعلق مسلمانوں سے ہی ہوگا اور جو اچھے کام کیے ہوں گے. ایسے لوگوں کا حساب و کتاب سب سے پہلے لیا جائے گا. چنانچہ راوی حدیث سلیمان بن یسار کہتے ہیں جب لوگ حضرت ابو ہریرہ کے ارد گرد بکھر گئے تو اہل شام کے سرکردہ آدمی نے کہا کہ اے ابو ہریرہ ہمیں آپ کوئی ایسی حدیث سنائیے جس کو کہ آپ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی ہاں میں سناؤں گا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ کل قیامت کے میدان میں روز قیامت سب سے پہلے ان تین قسم کے افراد کا فیصلہ کیا جائے گا. ان میں سے پہلا وہ ہے جس آدمی کو شہید کیا گیا اسے لایا جائے گا اور اللہ تعالیٰ اسے اپنی نعمتوں کا تعارف کرائے گا اور وہ پہچان لے گا کہ ہاں یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ تیری میرے اوپر تھیں. پھر اس کے بعد اس کو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ دیکھ تو بڑا بہادر تھا, اللہ نے تجھے طاقت اور قوت عطا فرمائی, تو نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا, شہادت نصیب ہوئی. وہ کہے گا کہ ہاں اللہ تعالیٰ میں نے سب کیا ہے. اللہ کہے گا کہ جھوٹا کہیں کا, کذب, جھوٹا ہے تو. ولکنک قاتلت لیقال جری, تو اللہ کے راستے میں جنگ و جدال اس لیے کیا تاکہ تجھے بہادر کہا جائے. اور لوگوں نے دنیا میں کہہ دیا, فقد قیل, دنیا میں کہہ دیا گیا ہے تو نے یہ کام جو کیا تھا لوگوں میں واہ واہی لینے کے لیے وہ تجھے دنیا میں مل چکی ہے, اب یہاں آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. پھر اس کے بعد اس کو جہنم میں جھونک دیا جائے گا. پھر دوسرا آدمی لایا جائے گا, ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن, ایک آدمی جس نے علم حاصل کیا, لوگوں کو علم سکھایا, قرآن پڑھا پڑھایا, بہترین تلاوت کرتا ہے, بہترین درس دیتا ہے, اس کو لایا جائے گا. فعرفہ نعمہ, اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو اس کو بتائے گا کہ دیکھو یہ نعمتیں ہیں, تم کو میں نے علم دیا, ہنر دیا, بہترین تلاوت کا ہنر دیا, تم نے قرآن کو یاد کیا, حفظ کیا, بہترین انداز میں پڑھا, قرآن کو سمجھا, علم عالم بنے, لوگوں کو سمجھایا. کہے گا ہاں میں اللہ میں نے سب کیا ہے. اللہ اس سے بھی کہے گا کذبت, تو بھی جھوٹا ہے, تو نے یہ سارا کام اس لیے کیا تاکہ لوگ تجھے بڑا عالم کہیں, لوگوں میں تیرا بڑا چرچا ہو, کیا بہترین تقریر تھی, کیا بہترین بیان, لوگوں میں تجھے یہ شوق تھا کہ تجھے لوگوں کی طرف سے لائک ملے. ہاں لائک ملے کہ کتنے ویورس ہیں, کتنے لائک کرنے والے ہیں. اگر اس طرح کی سوچ تھی تو ظاہر سی بات ہے دنیا میں مل چکی ہے تجھے.
लोगों ने लाइक किया, व्यूवर्स तेरे ज्यादा हुए, दुनिया में इसका रिवार्ड मिल चुका है, यहां कुछ नहीं मिलेगा, चल जा जहन्नम में, चले जा, उसको भी जहन्नम में झोंक दिया जाएगा। तीसरा आदमी जिसको अल्लाह ताला ने दौलत से नवाजा, बहुत कुछ दिया, दौलत के जरिए से अल्लाह के रास्ते में खर्चा किया, बहुत कुछ किया, क़यामत के मैदान में उसको लाया जाएगा, अल्लाह ताला उससे भी कहेगा कि मैंने तुझे दौलत दिया, तूने फला फला काम किया, हाँ अल्लाह ने मैंने किया, उससे भी कहा जाएगा तू भी झूठा है, तूने ये काम इसलिए किया ताकि लोग तुझे बड़ा सखी, बड़ा दाता कहें, तेरा नाम हो, नेम फेम शोहरत के लिए तूने किया, रिया नमूद के लिए, शो ऑफ के लिए किया, वो तुझे मिल चुका है, यहां कुछ मिलने वाला नहीं है, उसको भी जहन्नम में झोंक दिया जाएगा। हाजरीन, अबू हुरैरा कभी इस हदीस को बयान करते हुए बेहोश हो जाते थे और कहते थे ये हमारे लिए है, कहते थे ये हमारे लिए है, ये दूसरी जो जहन्नम की बातें हैं वो गुनहगारों के लिए हैं, खताकारों के लिए हैं, काफिर मुशरिकों के लिए हैं, ये लोग गुनहगार और खताकार नहीं है, ये तो नेक काम करने वाले थे, अल्लाह के रास्ते में शहीद हुआ, बेहतरीन इल्म तालीम दिया, इल्म हासिल किया, बेहतरीन किरात किया, अल्लाह के रास्ते में सदका खैरात किया, बहुत नवाजा, ये तो देखो नेक काम करने वाले, किस वजह से इनको जहन्नम में झोंका गया? इखलास नहीं, रियाकारी, शो ऑफ, दिखावा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अखवफ मा अखाफ अलैकुम अश्शिर्क अल असगर अर रिया, कहा कि देखो सबसे खौफनाक चीज जिससे मैं तुम पे डरता हूं वो है शिर्क असगर, रियाकारी। ये शिर्क असगर है, रियाकारी, दिखावा। इबादत किसके लिए करना है? अल्लाह के लिए करना है, वो इखलास है, आपने अल्लाह के लिए किया तो वो गोया के इबादत है, किसी और को दिखाने के लिए किया है तो शिर्क है, अल्लाह के साथ आपने उसको पार्टनर बनाया, जो अल्लाह के लिए करना चाहिए था वो आपने किसी और के लिए किया, उसको दिखाने के लिए किया। नबी ने भी फरमाया कि देखो ये रियाकारी है ना, ऐसी खफीफ चीज है कि इंसान के अंदर कब कैसे दाखिल हो जाए और शैतान हर वक्त लगा रहता, उसको पता भी नहीं चलता, जैसे कहा कि दबीब नमल, जैसे चींटियां घर में दाखिल हो जाती है, पता चलता है, चींटी के पैर की आहट का इल्म होता है, हाँ चींटियां आ रही है, इंसान आता पता चलता है, कोई दूसरा जानवर आता पता चलता है, चींटियां पता चलता नहीं, तो कहा कि इंसान के दिल में ऐसे सिरायत कर जाता है ये शो ऑफ, ये रियाकारी। और एक बात याद रखिए, रियाकारी आमाल से पहले भी होती है, आमाल के साथ भी होती है, आमाल के बाद भी होती है। शैतान सबसे पहले आमाल से पहले कोशिश करता है रियाकारी में मुबतला करें, अगर वो नहीं हो सका, नमाज, इबादत, हज, जकात, सदका, खैरा शुरू किया, बड़ी रिया इखलास के साथ, लिल्लाहियत के साथ, सिंसियरिटी के साथ शुरू किया, लेकिन उसके बाद दरमियान में शैतान क्या करता है, रियाकारी डाल देता है, अच्छे से शुरू किया, अब कोई देख रहा है, अब अच्छे अंदाज में नमाज शुरू कर दिया, कोई देख रहा है तो अब क्या करता है, कुछ और बढ़ा के देता है, तो इसमें क्या हो गया, आमाल के साथ, आमाल से पहले आमाल के साथ, कभी नहीं उस वक्त आमाल करने तक भी इखलास लिल्लाहियत कूट कूट के भरी हुई है, आमाल के बाद भी, और यह बड़ा खतरनाक होता है, आमाल के बाद भी क्या करता है, दो रास्ते से उसको गुमराह करता है शैतान। एक रास्ता उसको क्या करता है, अपने आमाल का नशा देता है, तू नमाजी, तू हाजी गाजी, हां तू सदका करने वाला, तू बड़ा नमाज, ये देख क्या है, कुछ नहीं, वो देख नमाजी नहीं है, वो तो बेकार है, वो बड़ा बखील है, वो फुला है, मैं ही हूं, ये है ना ये नशा। शेख सादी रहमतुल्लाह के बारे में आता है, फारसी के बहुत बड़े शायर गुजरे हैं, अदीब गुजरे हैं, एक रात तहज्जुद के लिए उठे, साथ में अपने बेटे को भी जगाए, चलो बेटा तहज्जुद पढ़ते हैं, बेटा उठे तहज्जुद पढ़े,
थोड़ी देर बाद उन्होंने कमेंट किया, अब्बू जान हम लोग उठ के रात में तहज्जुद पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखो पड़ोस के लोग सो रहे हैं, वो सो रहे हैं। कहा कि तुम भी सोए रहते तो अच्छा ही था, उठ के अपने अमाल को बर्बाद कर लिए उल्टी गीबत करके, या अपने आप को बड़ा समझ के उनको हकीर समझ कर अपने नेकियों को बर्बाद कर लिए। ये बहुत बड़ा मसला होता है कि अपने अमाल को बहुत अच्छा समझना है, अपने को बहुत कसीर समझना, दूसरों को हकीर समझना नहीं। ये भी शैतान के हमला है। और फिर शैतान क्या करता है, कभी नशा इस माने में भी देता, इतना किया फजर में तो गया, आठ दिन गया, आज एक दिन संडे थोड़ी देर सो जा तो क्या होता। हाँ, ये भी शैतान के हमला होता है, वसवसा। फिर शैतान उसके बाद क्या करता मालूम है, अमाल के बाद अब जो है कभी कभार उसका जिक्र खैर होता है, हमने इतने हज किए, इतने लोगों को दिया, इतने घरों को चलाया, फला को ये किया वो किया, हमने इतने रकातें नमाज पढ़ी है, इतने साल से तहज्जुद मेरे मिस नहीं है। हाँ देखो, ये रियाकारी में सब गए, सब बर्बाद हो गए। नेकी कर दरिया में डाल, ये उसूल याद रखिए, नेकी कर दरिया में डाल तो आपको आखिरत में वो मिलेगा। और अगर नेकी करने के बाद अपने जेब गरम कर रहे हैं, अपने आप अपने दिल को खुश कर रहे हैं, लोगों को बयान कर रहे हैं, तो सब गया, कुछ नहीं, हाथ आने वाला नहीं है। इसीलिए अहले इल्म लिखते थे, अल हसनतु बैन सय्यतैन, नेकी दो बुराइयों के दरमियान में है, नेकी दो बुराइयों के दरमियान में है, एक कि आदमी के अंदर रियाकारी आ जाए, एक बुराई, दूसरा है कि नेकी का नशा आ जाए, गुरूर तकब्बुर आ जाए। हाँ, एक बुराई, नेकी इन दोनों के दरमियान में है। हाँ, नेकी पाना है, इन दोनों चीजों से बच के नेकी हासिल कर सकते हो। शैतान हमेशा पीछे लगा रहता है। हाजरीन, आखिरी बात, खुलासा कलाम ये है, इंसान के नेक आमाल अल्लाह के पास काबिले कबूल होने के लिए बुनियादी तौर पर तीन शर्तें हैं। एक, आदमी का ईमान और अकीदा सही हो। काफिर मुशरिक की कोई इबादत अल्लाह कबूल नहीं करता है। अल्लाह ताला ने सूरह माईदा के आयत नंबर 3 में फरमाया, आयत नंबर 5 में या 3 में फरमाया कि वमन यकफुर बिल ईमान फकत हबित अमलु, जो ईमान के साथ कुफर करता है ना, उसके सारे अमल बर्बाद हैं। फिर इसी तरह से अल्लाह ताला ने सूरह अनआम की आयत नंबर 88 में फरमाया, 18 नबियों के तस्करे के बाद, कि अगर ये 18 नबी वलव अशरकू लहबित अनहुम मा कानू यअमलून, उनके सारे अमाल बर्बाद हो गए होते। तो कुफर और शिर्क की वजह से सारे अमाल बर्बाद है। काफिर मुशरिक की कोई इबादत अल्लाह कबूल नहीं करता। हम समझते मुसलमान शिर्क नहीं करते हैं। अल्लाह ने कुरान में सूरह यूसुफ आयत नंबर 106 में फरमाया, वमा युमिनु अक्थरुहुम बिल्ला इल्ला वहुम मुशरिकून, अक्सर लोग जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं वही शिर्क करते हैं। हाँ, मुसलमान कितने शिर्क करते हैं भाई, कब्रों के पास, मजारों के पास तावीज लटकाना, गैरुल्लाह की कसम खाना, और पता नहीं क्या क्या नाम रखना, मुख्तलिफ तरह के चीजें, नबी को आलिमुल गैब समझना, पीर वलियों के कदम बोशी करना, कितने शिर्क है। ये सारे शिर्क है, एक नेक अमल उनकी कबूल नहीं होगी, याद रखो। दूसरी शर्त, हमारे और आपके आमाल अल्लाह के पास नेक होने के लिए इखलास और लिल्लाहियत हो, है ना। अगर रियाकारी है सारे आमाल बर्बाद। तीसरी शर्त बहुत अहम है, याद रखो, इसी में लोगों का, बिदातियों का हर सवाल का जवाब है। वो क्या है, इत्तिबाए सुन्नत। हमारे और आपके हर तरह के नेकियां, नमाज, रोजा, हज, जकात, सदका, खैरात, दावत, तबलीग, इस्तिदलाल, और जो है इस्तिम्बात, दावत, नजर, फिक्र, जो भी आम करेंगे, यहां तक के बयान देंगे, तकरीर भी करेंगे, सब कुछ नबी के तरीके पर होना चाहिए। अगर नबी के तरीके से हट के लाखों नमाज पढ़ लो, हजारों रकाते मार लो, दसियों हज कर लो, और गली गली, नगर नगर, डगर डगर घूम लो, चाहे कितनी तकलीफें उठा लो, याद रखो एक अमल भी अल्लाह के पास काबिले कबूल नहीं है। आपने वह हदीस बारहा सुनी है और निकाह के महफिल में सुनते हैं, फमन रगिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। मैं पूरी हदीस सुना के बात खत्म कर देता हूं, उसमें आप हर एक को जवाब मिल जाएगा। लोग कहते हैं कुरान खानी तो कर रहे हैं, गलत क्या है, दरूदी तो पढ़ रहे हैं, गलत थोड़ी है। हाँ, बोलते नहीं बोलते हैं। अब देखो, तीन साहब इकराम
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीबी अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में तशरीफ़ लाएँ और कहा कि नबी की इबादतें कैसी होती थी। उन्होंने कहा कि रात में अल्लाह के रसूल कभी जागते, कभी इबादत करते, और जो थोड़ी देर सोते थोड़ी देर इबादत करते, और दिन में कभी रोज़ा रखते कभी छोड़ते। उनमें से एक ने कहा, अल्लाह के रसूल कितनी इबादत हैं, मैं इरादा करता हूँ रात भर इबादत करूँगा, कभी नहीं सोऊंगा। दूसरे ने कहा कि मैं हमेशा रोज़ा रखूंगा, कभी रोज़ा नहीं छोड़ूंगा। तीसरे ने कहा कि मैं शादी नहीं करूंगा, सारी ज़िंदगी अल्लाह के लिए वक्फ है। बताओ आने वाले सहाबा उनके ईमान और अकीदा के वो पैकर थे, इखलास और इल्लाहियत के मिसाल थे। नबी को पता चला, नबी ने सारे लोगों को जमा किया, सारों को जमा करके देखो आप, नबी ने सबकी इसलाह की, गलती की दो चार लोग, लेकिन नबी ने उमूमी तौर पर बताया लोगों ने ऐसे ऐसे इरादा किया है, याद रखो, फमन रगिब अन सुन्नति फलैसा मिन्नी, मेरे तरीके से हट के नमाज पढ़ोगे, रोजा रखोगे और दाद तबलीग करोगे, सारी जिंदगी वक्फ कर दोगे, अल्लाह के पास काबिल कबूल नहीं है। अब मेरा सवाल यही है, जो लोग कहते हैं कुरान खानी तो कर रहे गलत क्या, दरूद तो पढ़ रहे गलत क्या है, फातिहा तो पढ़ रहे गलत क्या है, हमारा सवाल यही है, नबी को जाकर पूछो सहाबी ने रोजे का इरादा किया था गलत क्या है, नमाज का इरादा किए गलत क्या है, दावत तबलीग का सारी जिंदगी अल्लाह के लिए वक्फ करने का इरादा किए गलत क्या है, नबी को पूछो। क्यों ने नबी ने रोक दिया उनको, नमाज मत पढ़ो, ऐसे ऐसा रोजा मत रखो। हाँ, हसन बसरी के सामने एक आदमी ऐसे वक्त में नमाज पढ़ रहा था जिस वक्त अल्लाह के रसूल ने मना किया, कहा कि नमाज मत पढ़ो। उसने कहा कि मुझे नमाज पढ़ने पर अल्लाह अजाब देगा, मैं गलत क्या कर रहा हूं। हाँ, हर बिदाती के दिमाग में ही रहता है। हसन बसरी ने कहा कि देखो अल्लाह तुम्हें नमाज पढ़ने पर आजाब नहीं देगा, नबी की मुखालफत करने की वजह से आजाब देगा। और सूरह नूर की आयत नंबर ये 60 पर 3 उन्होंने पढ़ी, फलियहदर लदीना युखालिफूना अन अमरी, वो लोगों को डरना चाहिए जो नबी की मुखालफत करते हैं, अंतुसीबहुम फितना, फितने में मुबतला हो जाए, और युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, या दर्दनाक अजाब से दो चार कर दिया जाए। याद रखो मेरे भाइयों, नेकी नबी से बढ़ना नहीं, नबी के तरीके पर करना है, यही असल चीज है। एक आदमी इब्ने उमर के सामने छींका, कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह, छींकने के बाद क्या करना है, दरूद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना है। इन्होंने क्या किया, दरूद भी पढ़ा, गलत क्या किए है ना, हम बोलते गलत क्या, दरूद ही तो पढ़े। इब्ने उमर ने बुलाया, इधर आओ इधर आओ, तुमने दरूद क्यों पढ़ा, यहां पर नबी ने हमें अल्हम्दुलिल्लाह सिखाया है, ये नबी का तरीका है, उससे हट के तुम क्यों एक्सट्रीम बन गए, आगे क्यों बढ़ गए, यहां दरूद नहीं है। याद रखो मेरे भाइयों, हम दरूद के भी कायल हैं, हम फातिहा वाले भी हैं, दरूद वाले भी हैं, कान खोल के सुन लो, हम फातिहा वाले भी हैं, दरूद वाले भी हैं। हमारे पास नमाज में सूरह फातिहा के बगैर नमाज ही नहीं है, तुम्हारे पास तो सूरह फातिहा के बगैर नमाज हो जाती है। हम दरूद वाले भी हैं, नमाज के आखिर में दरूद पढ़ना है, जनाजे में सूरह फातिहा पढ़ते हो तुम लोग, हमारे पास जरूरी है, तुम्हारे पास तो नहीं है, फिर भी हमें कहते हो। हम देखो फातिहा जहां नबी ने कहा वहां जरूरी तौर पर फातिहा के कायल हैं और दरूद के भी कायल हैं, लेकिन बीवी की पेशानी पे हाथ रखकर पहली रात में या दुल्हा दुल्हन दरूद पढ़ने का सबूत में ही बिदात है। अजान के बाद दरूद पढ़ो तो सुन्नत है, अजान से पहले पढ़ो तो बिदात है। यह बात समझ में आई, और बिदाती के कोई अमल अल्लाह कबूल नहीं करता, क्यों, नबी के तरीके से हट के अमल है। ये तीन शराइत याद रखो, मसले हल हो जाएंगे। क्या जिस तरह से कुरान खानी ये करते नबी का तरीका है, जिस तरह से ये नमाज पढ़ते नबी का तरीका है, जिस तरह से ये हज करते नबी का तरीका है, जिस तरह से ये लोग आज के नाम निहाद मुसलमान खाने पे अल फातिहा पढ़ते नबी का तरीका है, नहीं है तो याद रखो ये सारे बिदात है, अल्लाह के पास काबिल कबूल नहीं, बल्कि उल्टा गुनाह होगा, उल्टा गुनाह होगा, क्योंकि नबी के तरीके से हटके हैं तो अजाब में मुबतला। आज हम लोग फितने में मुबतला क्यों, नबी का तरीका हमने छोड़ दिया, आ जाओ नबी के तरीके पे, फिर भी लोग कहते हैं ये लोग नबी को मानते नहीं, गुस्ताखे रसूल है, ये सहाबा को मानते नहीं, हम तो इतनी सख्ती के साथ पाबंदी करते हैं। उल्टे चोर कोतवाल को डांटे, अल्लाह उन सबको नेक तौफीक अता फरमाए, और हमें अल्लाह तबरक तआला नबी के तरीके पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा हमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। محمد